होम मतलब अपने घर पे हम लोग कर रहे हैं, है ना। एट होम घर पे कर रहे हैं। चलिए आप लोग क्या देख रहे हो? व्हाट आर यू वॉचिंग? On which channel you are watching it? On A to Z study point triple dot. It is the name of our channel. और हम लोग क्या पढ़ रहे हैं? हम लोग अल्फ़ाबेट पढ़ रहे हैं और पढ़ चुके हैं और वॉवेल्स पढ़ने जा रहे हैं। वॉवेल्स को भी क्या क्या पढ़ चुके हैं हम लोग? ए, ई, आई, ओ। आज कौन सा साउंड हम लोग का? ओ का साउंड है। उससे पहले हम लोग पढ़ चुके हैं। जिसने नहीं देखा है मेरी पहले की वीडियोस वो देख लेगा। आज हम लोग ओ पे पहुंच गए हैं। ओके। ROPE रोप। रोप मीन्स क्या होता है? रस्सी। रोप मीन्स रस्सी। CONE कोन। कोन आइस मतलब ये आइसक्रीम कोन नहीं है। कोन होता है ये ऐसे कोन ना। ये बन गया आपका कोन, है ना। ROSE रोज। रोज मतलब गुलाब, है ना। गुलाब। BOAT बोट। बोट मीन्स होता है नाव। मतलब छोटी नाव। ये शिप तो बड़ी होती है। SHIP शिप। शिप तो बड़ी होती है। ये बोट है ना। ROAST रोस्ट मतलब किसी चीज़ को रोस्ट करना, किसी चीज़ को भूनना। TOP टॉप। टॉप मीन्स क्या होता है? लट्टू। टॉप मीन्स लट्टू। POP पॉप। पॉप ये तो बलून है। दिस इज बलून। बट ये जो फोड़ रहे हैं देखिए पिन से, जो उसकी आवाज़ निकलेगी, जो साउंड प्रोड्यूस होता है उसको बोलेंगे पॉप। MOP मॉप। मॉप मतलब क्या होता है? मॉप मतलब होता है आपका पोछा। POT पॉट। पॉट मीन्स क्या होता है? कोई भी बर्तन जिस चीज़ में हम लोग कुछ रखते हैं उसको बोलते हैं पॉट। नेक्स्ट है HOT हॉट। हॉट मीन्स क्या होता है? ये तो सन बना हुआ, आई नो दिस, बट हॉट मीन्स होता क्या है? हॉट मीन्स होता है गरम। हॉट मीन्स क्या होता है? गरम। व्हाट डज द सन गिव्स अस? सन गिव्स अस हीट एंड लाइट। गरम रहता है ना, हॉट रहता है। जैसे कि टी हॉट रहती है ना। और कोल्ड क्या रहता है? टी का अपोजिट। हॉट का अपोजिट होता है कोल्ड। कोल्ड मतलब ठंडा। यस। नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं हम लोग। आर यू रेडी? आराम से। POP पॉप। जो साउंड निकलता है उसको बोलते हैं पॉप। यहाँ पे हम लोग क्या लिखेंगे? O। POP पॉप। POP पॉप। नेक्स्ट है SOCK। क्या हुआ? शॉक। सॉक्स। सॉक्स मतलब क्या होता है? मोजा। डॉट्स। ये देखिए ये डॉट्स है। DOTS। क्या हुआ? डॉट्स। डॉट्स। DOTS डॉट्स। FOX फॉक्स। फॉक्स मतलब लोमड़ी। FOX फॉक्स। फॉक्स मतलब लोमड़ी। फॉक्स कैसी होती है? बहुत कनिंग होती है ना। वाइल्ड एनिमल है फॉक्स। यस। MOP मॉप। मॉप। MOP मॉप। मॉप मीन्स क्या होता है? पोछा। LOCK लॉक। लॉक मीन्स क्या होता है? ताला। ये ताला है ना, लॉक है। उसका फ्रेंड क्या है? की। लॉक एंड की बोलते हैं हम लोग ना। तो इसका फ्रेंड क्या है? की। लॉक एंड की। इसका फ्रेंड क्या है? की। आइए अब नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। नेक्स्ट स्लाइड। चलिए ये क्या है? ये पिक्चर बनी है और इस साइड पिक्चर है और इधर वर्ड्स लिखे हुए हैं। ये साइड क्या है? पिक्चर। और इधर क्या है? वर्ड्स लिखे हुए हैं। वी हैव टू मैच पिक्चर्स डॉट विद द वर्ड्स डॉट। ओके, डॉट बनाए ना, इस पे मैच करना है। रेडी? व्हाट इज दिस? डॉग। ढूंढिए, जस्ट सर्च डॉग है। डी लिखा है कहीं? ढूंढिए। डी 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 कहाँ है? वेयर इज डी? यस, दिस इज डी। डॉग। व्हाट इज दिस? मॉप। मॉप कहाँ है? जस्ट फाइंड MOP मॉप। एम दिख रहा है आपको? आर यू वॉचिंग मॉप? ये तो मॉम है। मॉम। ये डैड। यस, दिस इज मॉप। MOP मॉप। नाउ हु इज शी? शी इज मॉम। मॉम मतलब मम्मा। वेयर इज मॉम? MOM मॉम। व्हाट इज दिस? दिस इज अ कैंगारू। कैंगारू। इट इज़ अ कैंगारू। लेकिन ये क्या करता है? कैसे चलता है? ये हॉप करके चलता है, मतलब फुदक फुदक के चलता है ना, जंप करता है, बहुत ऊंचा नहीं करता है, इसलिए इसको हॉप बोलते हैं। ठीक है। जैसे फ्रॉग हॉप करके चलता है। तो HOP हॉप। नेक्स्ट क्या है? लॉग। लॉग मीन्स क्या होता है? लकड़ी का लट्ठा। लॉग उसको बोलेंगे। लॉग किसको बोलते हैं? लकड़ी के लट्ठे को। समझ में आया आप लोग को? आइए नेक्स्ट स्लाइड चलते हैं। नेक्स्ट इसमें क्या लिखना है? यू हैव टू राइट डाउन वर्ड्स। ओके। इसमें आपको थ्री थ्री वर्ड्स का, फोर फोर वर्ड्स का जो है, जो बना हुआ उसको लिखना है। रेडी? चलिए ये कौन है? हु इज शी? शी इज योर मॉम। MOM मॉम। नेक्स्ट क्या है? बोट। BOAT बोट। नेक्स्ट व्हाट इज दिस? दिस इज अ बॉक्स। BOX box. Next fox. FFOX fox. Next socks. SOCK
शॉक्स। नेक्स्ट ये क्या कर रहा है आपका, चाहे वो कैंगैरू हो, चाहे रैबिट, चाहे फॉक्स, सब कैसे चलते, फुदक फुदक के चलते ना, हॉप, HOP, हॉप। आइए अब नेक्स्ट स्लाइड चलते हैं। आर यू रेडी फॉर नेक्स्ट स्लाइड? ओके, यू हैव टू राइट डाउन वर्ड्स हियर टू। यहाँ भी आपको वॉवेल साउंड ओके वर्ड्स लिखने हैं। रेडी? क्या है ये? फॉक्स, FOX, फॉक्स। DOG, डॉग। SOCK, शॉक। फ्रॉक कैसे करता है, कैसे चलता है? हॉप, HOP, hop. And who is she? She is mom, MOM, mom. Now we are moving towards next slides. Are you ready for next slide? ओके, चलिए ये क्या है हम लोग को, यू हैव टू सर्किल। क्या करना है? सर्किल, जो वर्ड लिखा है उसको फाइंड करना है और उसको सर्किल करना है। आर यू रेडी फॉर दिस? ओके, HOB, हॉप। हॉप मीन्स क्या होता है? ये तो बॉल बना है, ये तो पेंसिल बना है। दिस इज बॉल, दिस इज पेंसिल, नो। ये क्या है? हाँ, स्टोव, चूल्हा को बोलेंगे हॉप। COD, कॉर्ड। कॉर्ड मीन्स क्या होता है? ये तो कौन है, ये तो कौन है, ये क्लॉक है, नो, ये दिस इज ना कॉब, कॉर्ड। नेक्स्ट, DOG, डॉग। वेयर इज डॉग? ये कौन है? तो बेबी है। ये इंजन, ट्रेन, नो। यस, दिस इज डॉग, DOG, डॉग। MOM, मॉम। मॉम, ये मॉम कहाँ है? दिस इज इंक। ये क्या है? स्केलेटर, स्लाइड है? नहीं नहीं, यहाँ पे, यस, शी इज मॉम, दिस इज मॉम। ओके, आर यू रेडी फॉर नेक्स्ट स्लाइड? ये मेरा चैप्टर कंप्लीट हो गया है। सी, ये चैप्टर क्या हो गया हम लोग का? दिस चैप्टर इज कंप्लीटेड। COMPLETED, कंप्लीटेड। ओके, कंप्लीटेड, ये चैप्टर हम लोग का कंप्लीट हो गया है। नाउ वी आर मूविंग टूवर्ड्स, नाउ इट्स रिवीजन टाइम। आर यू ready for revision? Are you ready for revision? Okay, now it's revision time. Now it's revision time. Are you ready for revision? Yes, चलिए, are you ready for revision? क्या क्या पढ़ना है? जो पढ़ चुके हैं हम लोग बस उसी को फटाफट पढ़ना है, क्योंकि रिवीजन होगा। ओके, बहुत लॉन्ग रिवीजन नहीं होगा। चलिए, APPLE, एप्पल, यस। CAT, कैट। FLAG, फ्लैग। CAB, कैब। SAD, सैड। सैड मतलब क्या होता है? दुखी। BANK, बैंक। बैंक में क्या करते हैं हम लोग? पैसे जमा करते हैं ना। MAP, मैप। मैप मतलब किसी भी जगह का नक्शा। ऐसे एक्स, सैक्स। सैक मतलब क्या होता है? सैक मीन्स बाजा। ओके, ये हो गया हम लोग का ई का। अब नाउ वी आर गोइंग टूवर्ड्स ई। अब ई का साउंड पढ़ने जा रहे हैं। आर यू रेडी फॉर ई साउंड? ओके, BED, बेड। DEN, डैन। BEN, बैन। बैन मतलब किसी का नाम, इनका नाम है। हिज नेम इज बैन। FED, फैट। फैट मतलब किसी चीज़ को खिलाना। HEN, हैन। हैन मीन्स मुर्गी। JEM, जैम। जैम मतलब क्या होता है? कोई भी रत्न चमकता हुआ, कोई भी रत्न। ओके, हीरे जवाहरात जो होते। LEG, लैग। MEN, मैन। MAN, मैन मतलब होता है MAN, मैन मतलब होता है एक आदमी, और ये मैन लिखा हुआ है, मैन मतलब बहुत से आदमी। RED, रेड। रेड मतलब लाल। NET, नेट। JET, जेट। PEN, पेन। ओके, अभी हमारा ए का भी साउंड हो गया। अब क्या करना है हम लोगों को? अब क्या करना है? अब हम लोगों को आई का साउंड पढ़ना है। वी हैव टू स्टडी आई साउंड। जल्दी जल्दी ना, क्विक रिवीजन। FIG, फिग। फिग मतलब क्या होता है? अंजीर। फ्राइज, FRIES, फ्राइज। आजकल बहुत फ्राइज चल रहा है ना। DIP, डिप। डिप मतलब क्या होता है? किसी चीज़ को भिगोना। नाइट की स्पेलिंग याद कीजिए, NIGHT, नाइट। नाइट मीन्स क्या होता है? नाइट मीन्स रात। रात में ही आपको स्टार्स, क्लाउड्स और मून दिखता है ना, तो ये हो गया पूरा रात, नाइट। PILL, पिल मतलब क्या होता है? दवा, यस, मेडिसिन।
LIGHT लाइट, लाइट मतलब लाइट, रोशनी। CHIPS चिप्स, चिप्स आप लोग खाते हैं ना, आप लोग खाते हो चिप्स, यस। लायन, LION लॉयन, लॉयन मतलब शेर। LIPS लिप्स, लिप्स मतलब लिप्स, होठ। ये हम लोगों का पूरा AEIOU का साउंड कंप्लीट हो गया। अगर आप लोग को वीडियोस अच्छी लग रही है और ऐसे ही आप लोग को और वीडियोस भी चाहिए तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर करिए। जब तक के लिए नेक्स्ट वीडियो के लिए फिर हम लोग नया